बाबा मैं बहुत परेशान हूँ, इससे आराम तो मिल जाएगा ना? 101% आराम मिलेगा बच्चा। ये ले, रात को गुनगुने पानी से पी लेना, ठीक है? बाबा ये कैसी दवाई दे दी है? जब से वीवू को दिया है तब से खर्राटे लगा रहे, 3-4 दिन से सो नहीं पाया हूँ। कौन सी दवाई थी बच्चे? अरे ये पीली पुड़िया ले गया था, ये तो खर्राटे लगाने की दवाई है। ये ले, लाल पुड़िया ले जा। देख ले बाबा, आपकी बार अगर आराम नहीं मिला ना तो सबसे पहले गोली तुझे मारूंगा, उसके बाद अपने आप को मार लूंगा।